एक घना जंगल था जिसमें एक चंचल बंदर रहता था। उसका नाम था मिंटू। मिंटू को पेड़ों पर छलांग लगाना, नदियों में तैरना और नए दोस्तों से मिलना बहुत पसंद था। एक दिन मिंटू ने जंगल के सबसे पुराने पेड़ पर एक चमकता हुआ सिक्का देखा। उसे लगा कि यह किसी खजाने का राज खोल सकता है। उसने अपनी चतुराई और दोस्ती के बल पर जंगल के बाकी जानवरों की मदद से उस सिक्के का राज खोज निकाला। उस सिक्के से मिली रोशनी ने पूरे जंगल को नई ऊर्जा दी और मिंटू एक सच्चा नायक बन गया।